जरा ठुमका तो लगे। बैठ के देखो, जब देवर तुम्हारे परदेश कमाने जाते हैं तो कैसे देखती हैं बड़का भौजाई। शादी में देवर की नाच के तो दिखा दो। लो अच्छा बैठ जाओ। कहाँ गए भाई चुलबुल पांडे? आगे आगे मैडम। सबसे पहले 5 उंगली का जय हिंद करो बैठ के। और बताया नहीं कि जब गए थे गंगा जी में तो कैसे नहा रहे थे डुब्बी लगा के। नहाते नहाते कपड़े गंगा में छूट गए तो इज्जत बचाई कैसे भागे थे शर्मदार लड़का। ये देखिए। और तुमने ये नहीं बताया कि जब छोटे बच्चे स्कूल जाते हैं तो पीठ में बैग टांग के कैसे स्कूल गए। स्कूल में बच्चा जब शैतानी करता है तो मैडम जी मुर्गा कैसे बना देती है। ससुराल गए घरवाली को लेने, नहीं गए। चले जाओ जैसे पुराने जमाने में जाते थे लोग, कंधे पे डंडे को रखते ऐसे ऐसे लो, डंडे को नीचे रख दिया। क्या बीमारी हो? क्या किसी ने तुम्हें अभी तक के चाय नाश्ता नहीं दिया? अरे मोहल्ले टोले वालों ने तो दिया होगा। अबे घर की बीवी ने लो, किसी ने नहीं दिया, भूखे मर गए। अरे कटरीना, तुम्हारे पति आए हैं दिल्ली बम्बई आगरा कमा के, चली जाओ, मान जाओ कहना। तो खिला रही हो। अरे गुस्सा नहीं दिखाओ, बात मान लो, चली जाओ। मारो नहीं, चली जाओ, बात मान लो। नहीं राजी है जाने को, तुम ही लौट जाओ। लो, ये भी बड़े व्यक्ति है, कह बाजी ले जाएंगे। अरे तो कैसे ले जाओगे घरवाली को? नहीं जा रही है। अबे पुछिया उखड़ जाएगी। बात सुनो भाई, ठहरो। इतना मारोगे चोट लग जाएगी, बीवी गुस्से हो जाएगी तो गले में हाथ डाल के कैसे मनाओगे? वाह भाई वाह। अब बीबी के संग शॉपिंग पे गए थे, वहां पे सेल्फी कैसे विदाई करो, घर ले जाओ बीवी। विदा करना, थोड़ा विदाई की खुशी मनाओ। कैसे कलाबाजी लगाते हैं देखिए। सलमान खान की बॉडी बनाई नहीं बनाई, कैसे बॉडी बना रहे टोपी की। डंडे पे खड़े होकर जय हिंद नहीं करो, सबको जय हिंद करके दिखाओ। देख ऐसे, डरो नहीं, सबको जय हिंद करो और नीचे आ जाओ। बताओ आज कितना खेल यहाँ पे दिखा दिया बेटे, कहे के लिए? पेट के लिए। पेट को देखा तुमने अभी तक कुछ दान किया नहीं? आज मंगलवार का दिन है बेटे, दान करेंगे आज हनुमान बजरंगबली भैरव बाबा भोलेनाथ के नाम से। कैसे मांगोगे? ऐसे मांगे। जाओ ऊपर चढ़ जाओ, डरना नहीं बच्चों। ऊपर आएगा आप लोग बैठे, ऊपर चढ़ जाओ। कुछ नहीं कर, ऊपर चढ़ जाओ। जाओ खुश होके देना। क्या मन रुपए, क्या मन रुपए देना और 1 किलो शक्कर देना भैया। चाय हाँ, बच्चों को देखो आशीर्वाद दे रहे, देखो कैसे प्यार से बैठे बच्चों के पास। बाहर से वीडियो नहीं, देखो उधर देखो सेल्फी। तुम भी जाओ भैया। सलमान खान दे दो भैया, थोड़ा पैसा पकड़ा दो। इतना लंबा है। अच्छा लो ले जाओ। अबे सब ले जाओ। ठीक है 40 क्या है भैया जी से? 40 बोले थे तुम। बोले से क्या होता है?